निश्चित भाव जेहेतु लैंडफॉल प्रक्रिया जारी रही 12टा होगला बर्तमान सुधा भी लैंडफॉल प्रक्रिया जारी रही गोटे विचित्र कथा जे आगुरी जो देखी से समुद्र भीतर को पवन पशुला एवं कि देखा जाऊे समुद्र भीतर स्थल भाग को पवन जाऊँगी ये गोटे चक्राकार धरला घूरला पवन घूरी आसला तो पवन घूरी आसुता हुए तो विपद सृष्टि करें लोक मानी तेणु यही समय कहीं भी घर बाहर उचित नुह क्या जो गछ गुड़िक एपटू ढलूला एवं से गछ गुड़िक पुणी एपटू ढलिला तेणु किए बाहर थे बाहर बाहरी आसते हूँ तो गछ पड़क जीवन हानि घटो तेणु कहीं भी बाहर को बाहरतु ना आउे जो आज जिला प्रशासन तरफ जिलापाल गोटे नोटिस जारी कर कौन लोक दिन गोटाए पर्यंत बाहर ना एवं जिते पर्यंत जिला प्रशासन परवर्ती नोटिस न आसी से पर्यंत आपण कहीं बाहर ना जदि बाहर ताल डीएम एक्ट 215 अनुसार डीएम एक्ट 2015 अनुसार कार्यानुष्ठान ग्रहण कर जिलापाल चेतावनी देते तो बर्तमान देखो ये जो सी बीच रही है सी बीच रे पानी टी खसी जा समुद्र टी शांत पड़ी कि पवन प्रबल पवन मात्रा बहुत बढ़ी जाए पवन जेहेतु बढ़ी जाती तेणु ये गोटे विपद सृष्टि कर बर्तमान स्थल भाग कहीं पवन बढ़े गछ पत्र जो भांग बर्तमान जो जहाँ आपको कहती जेहेतु बलरामगढ़ से नौका गुड़िक रास्ता उपरक आसी जाता और केतक जगह ITI छकर सेंट्रल स्कूल छकरे भांगी पड़ी गछ भांगी पड़ी भास्करगंज जड़े युवक मंटू जेनाकर मृत्यु होती नड़िया गछ पड़क मंटू जेनाकर मृत्यु होती तेणु जहाँ आप कहते जो सेल्टर हाउस रखा लोक मान जो रखा सेल्टर हाउस टार्गेट कराइला प्रथम पर्यायर 1,20,000 लोक रखा तापर देखागला काली राति 10टा सुधा 1,52,725 लोक रखा तापर आज सकाଳେ जहाँ देखागला प्राय 2 लाख पाखापाखि धरीगलानी से लोक मान 2 लाख लोक स्थानांतर कर तेणु प्रशासन संपूर्ण उद्यम रही केमी भाव जमी कौन गोटे जीवन हानि घटो ना लोक मैंने सुरक्षित रे जहाँ मुख्यमंत्री टार्गेट नहीं प्रत्येक जीवन तक मूल्यवान तेणु कौन भी गोटे जीवन आम जीवन लगे उद्धार करूँ जीवन बचेबू एक कथा कही से मोटरे कम कर अग्निशम बाहिनी कम कर मोटरे NDRF ओड्राफ अग्निशम बाहिनी पुलिस समस्त से गोटे मोटरे कम करमि कहार गोटे जीवन जमी हानि न घटे तापर गुरुत्व अधिक दी जाइए आप गोपालपुर कथा देखिए जो लैंडफॉल कर महानगर विभिन्न जगह आप देखिए सेठारे जमी रही स्थिति रही से गछपत्र भांगी दुकान घर बसई नहीं आप भोगराई तालसारी कथा देखो परिखीर कथा देखो परिखी समुद्र कूल कौन प्रोटेक्शन वाल ना सीधा समुद्र रही से बालीचर रही से दुकान घर भसई नहीं जाए लोक घर भीतर को पानी पशि आसी जो तलिया अंचल कि सौभाग्यवशत जेहेतु से रही बात्या आश्रय स्थल रही कौन क्षति ही ना कि घर में कौन क्षति होती तो घर को फेरवा जना पड़ो बर्तमान तार किसी आकलन करा जाए नहीं।